एक बार की बात है। समुंदर के गहरे नीले पानी में सोनाली नाम की एक छोटी सुनहरी मछली रहती थी। वो रोज ऊपर तैरती और आसमान को देखती, सोचती काश मैं उड़ पाती। एक दिन तूफान आया, लहरें उठी और सोनाली एक बच्चे के खिलौने वाले जहाज में फंस गई। जहाज हवा से उड़कर तट तक जा पहुंचा। अब सोनाली पानी में नहीं, एक छोटे तालाब में थी, जहां पेड़ थे, सूरज था और पंछी भी। वो मुस्कुराई। मैं उड़ तो नहीं सकी, लेकिन आसमान के नीचे आ ही गई। धीरे धीरे तालाब की बाकी मछलियां भी उसके साथ खेलने लगी। सोनाली अब सबको सिखाती, सपना चाहे समुंदर का हो या आसमान का, बस कोशिश करते रहो।